15 मिनट के लिए पुलिस को हटा लो, बता देंगे किसमें हिम्मत है, कौन ताकतवर है। तो भैया वो आज एक वीडियो बनाए रहे 12 रबीउल अव्वल वाला, कुछ भाई लोग के हमारे बुरा लगा है तो क्षमा चाहिए था भाई, गलती होगी हमसे। वो वीडियो जिंदगी में ऐसा कौन वीडियो नहीं डालब भाई, अगर डालब तो हमें उल्टा सीधा कुल कहो, लेकिन तो भैया लोग कान पकड़ी था, क्षमा चाहिए था कि ऐसा गलती अब कब्बो ना हुई। आए भाई ऐसा ना हुई और एक क्षमा कह दो, भी नवा नवा लौंडा हमें पता नहीं रहा।